एक बाउल में कटा हुआ प्याज, टमाटर, नमक, हरी मिर्च, मिर्च पाउडर, हरा धनिया डालकर मिला लेंगे और दूसरे बाउल में 3 अंडे फोड़ कर लेंगे। नमक, हल्दी, मिर्च पाउडर, अदरक पेस्ट, हरा धनिया डालकर अच्छे से फेंट लेंगे। मसाले के बाउल में अंडे का बैटर डालकर मिला लेंगे। पैन गर्म होने के बाद थोड़ा सा तेल डालना है, यह बैटर डालकर बाजू से थोड़ा सा तेल डालेंगे और पलटा लेना है। 2 मिनट पकाना है। इसी तरह से हम और एक दूसरा ऑमलेट डाल लेंगे। 3 अंडों में हमारे 2 ऑमलेट बनकर तैयार है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।